नमस्कार प्रिय भैया बहनों। आदर्श विद्या मंदिर के इस YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आइए आज हम शुरू करते हैं अपने षष्ठी क्लास का हिंदी का पहला पाठ, वह चिड़िया जो। इस कविता में हम पढ़ेंगे कि चिड़िया किस प्रकार से अपने साहस से अपने कार्यों को करती है। इस कविता के लेखक हैं अपने कवि केदारनाथ जी अग्रवाल। ये हैं अपने कवि केदारनाथ जी अग्रवाल, जिन्होंने इस कविता को लिखा है। तो आइए शुरू करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जूड़ी के दाने रुचि से रस से खा लेती, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। इस कविता में चिड़िया क्या कहती है कि मैं छोटी सी चिड़िया हूँ जो चोंच मार कर दूध भरे जूड़ी के दाने, यानी कि जूड़ी के दानों को जो दूध के समान भरे हुए हैं मीठे दाने हैं, जिनको मैं चोंच मार करके और उन दानों को मैं क्या करती हूँ, रुचि से खाती हूँ। वह संतोषी चिड़िया, और वह उन दानों को खा करके क्या कर लेती है कि संतोष कर लेती है। वह संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली। अब देखो इस चिड़िया के पंख कैसे हैं, नीले हैं ना। तो वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। इस चिड़िया के पंख कैसे हैं, नीले हैं। चिड़िया संतोष भी करती है, जूड़ी के दाने खाकर भी वह संतोष कर लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। चिड़िया कौन से क्या है, बहुत प्यार है। तो हमने पहले पैरे का अर्थ समझा। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जूड़ी के दाने रुचि से रस से खा लेती, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। यानी चिड़िया कहती है कि मैं जूड़ी के दानों को रुचि से खा लेती हूँ, रस से खा लेती हूँ, मैं संतोषी चिड़िया हूँ और मेरे पंख है जो नीले हैं और मुझे अन्न से बहुत प्यार है। अब देखते हैं दूसरा पैरा। दूसरे पैरे में चिड़िया क्या कहती है, वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। चिड़िया क्या कहती है कि मैं कंठ खोल करके बूढ़े वन बाबा के खातिर, यानी कि वन में रह करके, अकेली रह करके, एकांत में रह करके भी मैं रस उड़ेल कर, यानी कि मधुर आवाज़ में गाती हूँ। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, यानी कि मुँह से वह क्या करती है कि सुंदर राग गाती है। और राग किसके लिए गाती है, वन बाबा के लिए गाती है। नीले पंखों वाली मैं हूँ। चिड़िया के पंख कैसे हैं, नीले हैं। चिड़िया कहती है कि मैं नीले पंखों वाली हूँ और मुझे विजन से बहुत प्यार है, यानी कि मुझे एकांत से बहुत प्यार है, मुझे जंगल से बहुत प्यार है। चिड़िया किसके लिए गाती है, बूढ़े वन बाबा के लिए गाती है। और चिड़िया को क्या पसंद है, चिड़िया को एकांत पसंद है, चिड़िया को अन्न खाना पसंद है ना। अगला पैरा हम पढ़ते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्भीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। चिड़िया क्या कहती है कि वह चिड़िया जो चोंच मार कर, वह चिड़िया है जो चोंच मार कर, यानी कि उफनती हुई नदी का दिल टटोल कर, दिल यानी कि नदी का धैर्य टटोलती है। पहले नदी उफनती है तो उसमें से अपने साहस का परिचय देते हुए जल का मोती, यानी कि जल की बूंदों को लेकर के जाती है। वह छोटी गर्भीली चिड़िया, गर्भीली यानी कि गर्व करने योग्य है, वह छोटी चिड़िया जो गर्व करने योग्य है, नीले पंखों वाली मैं हूँ। चिड़िया कैसी है, नीले पंखों वाली है। और चिड़िया को नदी से क्या है, बहुत प्यार है। तो हमने देखा इन तीनों पैरों का अर्थ कि इसमें चिड़िया किस प्रकार से सहायता करती है, पेड़ के लिए गाती है, अपना पेट भरती है जूड़ी के दाने खा करके, और साथ साथ में क्या करती है कि नदी का पानी भी, उठी हुई नदी का पानी भी टटोल करके वह क्या करती है कि पीती है। इसके बाद में हमने देखा कविता में। अब देखो किस प्रकार से चिड़िया है जो अपनी चोंच मार करके बूढ़े वन बाबा के खातिर गाती है। देखिए, वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध, देखिए चिड़िया किस प्रकार से जूड़ी के दानों को खाती है, और उसके बाद में चिड़िया किस प्रकार से बूढ़े वन बाबा के खातिर है जो गाती है। तो हम सभी इस वीडियो के अंतर्गत चिड़िया के बारे में जानेंगे।
देखिए चिड़िया किस प्रकार से बूढ़े वन बाबा के खातिर वन में रह करके गाती है। मधुर आवाज़ में चिड़िया गाती है। अकेली एकांत जंगल में रहते हुए वह मधुर आवाज़ में बूढ़े वन बाबा के खातिर मधुर राग में गाती है। अकेली रहती है फिर भी डर नहीं लगता है उसको, मधुर आवाज़ में गीत गाती है। फिर देखिए किस प्रकार से उफनती हुई नदी का दिल टटोल करके वह जल के मोती को ले जाती है। तो किस प्रकार से चिड़िया है जो साहस का परिचय देती हुई सारा कार्य करती है। हमने इस कविता में देखा चिड़िया किस किस प्रकार से कार्य करती है ना। आगे हम जानते हैं, अब इस पाठ के प्रश्नोत्तरों को देखिए। वह चिड़िया जो, पहला प्रश्न क्या कहता है, कविता पढ़ करके तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज पर बनाओ। अब देखिए इस कविता में क्या क्या चित्र उभर करके आते हैं चिड़िया के। तो देखिए कविता पढ़कर जो चित्र मन में उभरता है उस चित्र का चित्रण निम्नलिखित है। चिड़िया बहुत ही आकर्षक नीले पंखों वाली है। वह बहुत ही साहसी है जो उफनती हुई नदी में जाकर के जल का मोती ले आती है। चिड़िया सुंदर भी है, आकर्षक भी है और वह साहसी भी है। वह बूढ़े बरगद पर बैठ करके गीत गाती है। हमने वीडियो में देखा था चिड़िया किस प्रकार से बरगद पर बैठ करके गीत गाती है। फिर वह अन्न, विजन और नदी से प्यार करती है। वह अन्न से भी प्यार करती है, वह एकांत जंगल से भी प्यार करती है और वह नदी से भी प्यार करती है। ऐसा चित्र हम बना सकते हैं। फिर दूसरा प्रश्न क्या कहता है, तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे। उपयुक्त शीर्षक सोच करके लिखो। अब हम इसका क्या शीर्षक लिखेंगे, तो देखिए प्रस्तुत कविता में कई शीर्षक बन सकते हैं जिनमें हम क्या लिखेंगे। मुझे तो नीले पंख वाली चिड़िया शीर्षक बहुत पसंद है। आपको कौन सा शीर्षक पसंद है वो भी आप नीचे कमेंट में लिख करके बताएंगे और साथ में अपनी उत्तर पुस्तिका में भी लिखेंगे कि हमें यह शीर्षक पसंद है। फिर तीसरा प्रश्न क्या कहता है, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। तो कविता पढ़ने पर हमें यह ज्ञात होता है कि नीले पंखों वाली चिड़िया को अन्न, विजन और नदी से बहुत प्यार है। वह दूध भरे जूड़ी के दानों को प्यार से खाती है। वह बरगद के पेड़ पर बैठ करके बहुत ही सुरीली रूप में गाती है। वह उफनती हुई नदी के बीचों बीच जाकर जल का मोती से बूंदों को चोंच में भर लेती है, यानी कि जल को मोती के समान अपनी चोंच में भर करके और ले जाती है। अतः चिड़िया एक प्रकार की संतोषी प्रवृत्ति की है, यानी कि वह संतोष धारण करने वाली, वह लालच नहीं करती है। फिर अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है कि आशय स्पष्ट करो। आशय स्पष्ट करो यानी कि एक पंक्ति दे रखी है कि रस उड़ेल कर गा लेती है। अब कैसे चिड़िया रस उड़ेल कर गाती है, तो चिड़िया बहुत ही मधुर स्वर में अपनेपन के साथ कंठ खोलकर पुराने घने वन में बेर को गाती है, यानी कि बिना रुके गाती है, लगातार मधुर आवाज़ में गाती है। आप भी घर पर कभी कभी मधुर आवाज़ में गाते हैं ना, जब आप हंसते हैं, खुश होते हैं तब। फिर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। किस प्रकार से, तो चिड़िया बहुत ही साहसी है। वह उफनती हुई नदी के विषय में जानकर भी जल के मोती सी बूंदों को चोंच में भर लेती है, यानी कि उफन रही है नदी फिर भी वह उफनती हुई नदी में ऐसे साहस का परिचय देते हुए जल का मोती ले आती है, यानी कि जल ले आती है। ऐसा प्रतीत होता है कि वह नदी के हृदय में से मोती निकाल कर ले आती है। तो इस पाठ के हमने यह प्रश्न उत्तर जाने, इस पाठ का हमने भावार्थ जाना, इस पाठ के कठिन शब्दों के अर्थ हमने जाने। इसी प्रकार से हम दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें पाठों को इसी प्रकार से वीडियो के माध्यम से जानेंगे। और आप हमारे इस आदर्श विद्या मंदिर उच्च माध्यमिक नोखा में इसी प्रकार से हिंदी अनिवार्य और व्याकरण की ऑनलाइन कक्षा लेनी है आपको, तो आप हमारे YouTube चैनल यानी कि AVM नोखा के YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, आप शेयर करेंगे और आप लाइक करेंगे, ज़रूर लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के साथ में इसको भी शेयर करेंगे। कौन सा चैनल? आदर्श विद्या मंदिर उच्च माध्यमिक नोखा का चैनल है AVM नोखा। इस चैनल को ध्यान रखिए और इस चैनल के साथ में आप अपने मित्रों के साथ में भी इस चैनल को शेयर कीजिए। यूट्यूब पर अभी जाइए और AVM नोखा लिखिए। AVM नोखा लिखने के बाद में आपके सामने सब्सक्राइब का बटन आएगा, उसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, ठीक है। और इसी के साथ में हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।